अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट शेख शहबाज आपको बर्ड्स लवर शेख शहबाज यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज से खुशामदीद कहते हैं। फ्रेंड, आज आपके साथ चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब के घर के ओरिजिनल जो टैडी कबूतर है उनका शौक आपके साथ शेयर किया जाएगा। जब बहुत से दोस्तों की फरमाइश पे बहरीन से, जद्दा से, मस्कत से, कतर से, मैं फर्दन फर्दन सबका नाम नहीं ले सकता, इसलिए कि लिस्ट दोस्तों की भाइयों की बहुत ज़्यादा लंबी लिस्ट है। तो सबको मर्ज करते हुए ये सब दोस्तों के मुश्तरका जो फरमाइश पे शौक शेयर किया जा रहा है, उम्मीद है सब आप दोस्तों को भी शौक पसंद आएगा। ये ओरिजिनल चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब वाले टैडी कबूतर, ये इसमेल का आइस क्लोजअप, माशाल्लाह इसकी आइस का रिंग्स चेक करें, आइस की बनावट, आंखों की जो पुतली, इसकी नोज, हेड, ठीक। ये चौधरी साहब वाले सलारे कबूतर टैडी, ये देखें पर की शेप, पर की बनावट, बगल का चढ़ाव और इसकी परों की ये थ्रिल, इसकी वाइब्रेशन, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही नायाब और बहुत एंटीक कबूतर है। और इन ही ब्लड की लाइन, इसी कबूतर की जो जो पेयर आपको दिखाएंगे, इसी ब्लड लाइन के काफ़ी पट्टे पट्टियाँ हमने अल्हम्दुलिल्लाह आगे से ब्रीडिंग में रखे हुए। ये चौधरी सखी मोहम्मद साहब वाले ओरिजिनल सलारे टैडी कबूतर, ये इसकी टेल, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये इसमेल का फुल व्यू। फ्रेंड्स, कमेंट्स में आपने माशाल्लाह ज़रूर लिखना। अब इसके साथ जो हमने फीमेल अटैच की हुई है उसका आपके साथ शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब वाला सलारा टैडी, उसका शौक शेयर किया गया, उसके साथ ये फीमेल हमने अटैच की हुई है। फ्रेंड्स, ये तकरीबन 20 से 25 पेयर हैं जो सिंगल केजेस में लगाए हुए हैं इनकी ब्रीड रोकने के लिए। उसमें एक ये हमारा नायाब और कम्पैक्ट रिजल्टेड पेयर है, तो ये फीमेल इसके साथ अटैच की हुई है। फ्रेंड्स, माशाल्लाह ज़रूर लिखना कमेंट सेक्शन में। ये इस फीमेल का आइस क्लोजअप, माशाल्लाह इसका ये बल्ला माथा, ये इसकी नोज, ये माशाल्लाह इस फीमेल का पर, इस फीमेल में भी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा थ्रिल, वाइब्रेशन, ये देख लें। ये वीडियो में भी आपको क्लियर हो रहा होगा। ये इस माशाल्लाह फीमेल की बगल, ये इस फीमेल का दूसरा पर, ये इस फीमेल की बगल, ये इस फीमेल की टेल, और माशाल्लाह माशाल्लाह ये इस फीमेल का फुल व्यू। अब फ्रेंड, आपके साथ ये पेड़ इकट्ठा छोड़ के इसका शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, ये दोस्तों की फरमाइश पे आपके साथ शौक शेयर किया जा रहा है। ये माशाल्लाह सलारा टैडी मेल और ये फ्रंट पर फीमेल। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। ये सब आप दोस्तों के प्यार, आप सब दोस्तों की चाहत, आप सब दोस्तों की मोहब्बत में आपके साथ नायाब से नायाब कबूतरों का शौक शेयर किया जाता है। फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त, अपने होस्ट शेख शहबाज उसकी इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।